इस सेल में काफी लोगों ने लैपटॉप खरीदा और पीसी बिल्ड किया और सारा का सारा पैसा उसी में ही फूंक दिया। अब गेमिंग कीबोर्ड भी चाहिए, मैकेनिकल वाला भी चाहिए और वो आते हैं 3 से 3,500 पर दिक्कत की कोई बात नहीं, तुम्हारा भाई ले आया है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से MK3200 V2 मैकेनिकल कीबोर्ड। ये कीबोर्ड फिलहाल 2000 का मिल रहा है, पर आगे आपको बताऊंगा कि इसे आप 1800 में कैसे परचेस कर सकते हैं। आगे देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और उसके बाद बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं। ये रहा एंटी स्पोर्ट्स का MK300। ये रहा हमारा सफेद घूंघट में विधवा सा काला कीबोर्ड और एक ब्रेडेड केबल जो टाइप A टू टाइप C पोर्ट के साथ आती है। ये किसको चाहिए? हमको तो नहीं चाहिए। अनबॉक्सिंग देखने के बाद अगर इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो पूरा कीबोर्ड हमें पॉलीकार्बोनेट का देखने मिलता है और दिखने में भी काफी प्रीमियम फील देता है। फुल साइज का कीबोर्ड आता है 104 कीज के साथ और इसमें नंपैड भी इंक्लूडेड है। एंटी स्पोर्ट्स का MK3200 वाला ये वर्जन 2 वाला वेरिएंट है। यूट्यूब पर आपको MK3200 वाला वीडियो मिलेगा, पर ये वर्जन 2 वाला वीडियो आपको YouTube पर कहीं नहीं मिलेगा, वो सिर्फ अपने चैनल पर मिलेगा। सब्सक्राइब करो। डिजाइन की अगर बात करूँ तो डिजाइन इसका थोड़ा अर्गोनॉमिक देखने के लिए मिलता है और नीचे आपको 2 एलिवेशन के क्लिप्स देखने मिलते हैं और ये क्लिप्स कुछ इस कीबोर्ड को इस हद तक एलिवेट करते हैं, मतलब टाइपिंग करने में आपको फील अच्छी आएगी और क्लिप्स रहने की वजह से टाइपिंग एक्सपीरियंस इसका काफी बढ़िया रहेगा। और ये RGB बैकलिट कीबोर्ड है, इसमें हर लाइन में आपको अलग अलग लाइट्स देखने मिलते हैं और इसमें आपको 17 RGB लाइट इफेक्ट प्रीसेट देखने मिलते हैं जिसमें आप टॉगल कर सकते हो। उसके बारे में आगे बात करेंगे। ओवरऑल इस लैपटॉप का वेट हमें 750 ग्राम के आसपास देखने मिलता है, जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड के हिसाब से सही है। केबल इसकी ब्रेडेड आती है और 1.5 मीटर की केबल आती है, वो भी टाइप C और टाइप A के साथ। और ये कीबोर्ड 26 कीज के एंटी घोस्टिंग के साथ आता है, मतलब 26 कीज एट अ टाइम रजिस्टर होगी और मेरे ख्याल से ऑल की एंटी घोस्टिंग होता तो ज्यादा अच्छा रहता, और वही 1800 में और देंगे भी। अब बात करते हैं इस कीबोर्ड के स्पेसिफिकेशंस की। इसमें आपको डबल इंजेक्शन कीकैप्स देखने मिलते हैं, मतलब इसके कीकैप के अंदर से RGB ग्लो के बाहर आती है। सुनने में कितना अच्छा लगता है। अगर इनके स्विचेस की बात करूँ तो OTMU के रेड स्विचेस आते हैं जो काफी बढ़िया फील देते हैं और साइलेंट स्विचेस है और इनका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफी स्मूथ है, वो खटर खटर वाली फील नहीं देते जो ब्लू स्विचेस देते हैं। पर्सनली तो मुझे ब्लू स्विचेस ही पसंद है, वो खटर खटर आवाज वाले। आपको कौन से पसंद है कमेंट कर दे। मतलब रेड स्विच का यही फायदा है कि अगर आप आधी रात में पढ़ाई कर रहे हो तो आपके खटर खटर की आवाज दूसरों को ना सुनाई दे। मजाक की बात साइड में, ये स्विचेस वो लोग प्रेफर करते हैं जिन्हें कम से कम आवाज चाहिए अपने टाइपिंग एक्सपीरियंस। और इस कीबोर्ड के कीकैप्स आप आसानी से रिमूव कर सकते हो और इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। शायद इसी वजह से बॉक्स में कीकैप कूलर नहीं दिया। अगर आप ये वीडियो पुणे से देख रहे हो और आपको ये कीबोर्ड परचेस करना है तो आप लैपटॉप मॉल विजिट कर सकते हो, जो आता है DCC के अंडर डेक्कन पुणे में। यहाँ आपको सारी कैटेगरीज के लैपटॉप मिल जाएंगे, गेमिंग से लेके थिन एंड लाइट तक, और फुल फ्लैश गेमिंग पीसी भी बिल्ड करके मिलेगा और साथ में बहुत ही सस्ते में एक्सेसरीज भी ऐसे वहाँ मिलते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको एक बार चेकआउट कर लेना चाहिए। अगर आप लैपटॉप मॉल पर जाकर मेरे रिकमेंडेशन के थ्रू ये परचेस करते हो तो ये आपको प्रॉपर 1800 में मिलेगा। बाई की बात है। अब इस कीबोर्ड की नॉइस सुन लेते हैं, मतलब मैकेनिकल कीबोर्ड है यार, आवाज तो सुनना बनता है। आवाज तो आपने सुन ली। अब देखते हैं इसके लाइट के कंट्रोल। FN+ इंसर्ट की दबाकर आप इसके अलग अलग प्रीसेट में टॉगल कर सकते हो और प्रीसेट में आपको आगे दिखाता हूँ। और फंक्शन प्लस अप डाउन बटन से आप इसके ब्राइटनेस की इंटेंसिटी को कंट्रोल कर सकते हो और मैक्सिमम कुछ इसकी ब्राइटनेस इतनी तक जाती है और मिनिमम इतने तक। FN+ साइड एरोज की से आप इसके इफेक्ट के इंटेंसिटी को और स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो। और इसमें आपको विंडोज लॉक अनलॉक करने का भी फीचर मिलता है, तो FN+ विंडोज की से आप इसके विंडोज को लॉक और अनलॉक कर सकते हो। और ये रहे कुछ लाइट के इफेक्ट। सारी चीजें तो आपने इसकी देख ली। अब बात करते हैं इस कीबोर्ड के कंक्लूजन की। क्या आपको ये 18,000 के 18,000 नहीं बे 1800
1800 के अंदर कंसीडर करना चाहिए या नहीं। और सबसे पहली बात, ये काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। मतलब 2000 के अंदर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड मिलना, वो भी रेड स्विचेस के साथ, काफी मुश्किल है। काफी मुश्किल है। हाँ, आपको मैकेनिकल कीबोर्ड रेड स्विचेस के साथ और 17 लाइट इफेक्ट जो इसमें प्रीसेट है वो सारे मिलते हैं, वो भी 2000 के अंदर। और इसका गेमिंग और टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफी बढ़िया है। और मतलब और चाहिए भी क्या 2000 के अंदर। और मेरे ख्याल से कि इसमें रिस्ट पैड होता तो टाइपिंग एक्सपीरियंस और ज्यादा अच्छा हो सकता था। और इसकी कीज मुझे थोड़े लूज लगे, मतलब जैसे आप थोड़ा थोड़ा हिलाओगे वो ऐसे हिलेंगे, कीज हिलेगी। किसकी बात कर रहा हूँ। और मेरे ख्याल से एक सॉफ्टवेयर सपोर्ट रहना चाहिए था जहां आप इसके मैक्रोस को और इसके आरजीबी को कंट्रोल कर सकते थे। अब वो भी नहीं है। हाँ, मतलब 2000 के नीचे और मिलेगा भी क्या। और वैसे इस कीबोर्ड की बेस्ट बाय लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको गेमिंग कीबोर्ड माउस वो भी 1000 रुपए के अंदर परचेस करना है तो राइट वाली वीडियो पर क्लिक करके देखो।